हेलो नमस्ते, मैं स्पर्श फिजियोथेरेपी से डॉक्टर श्रद्धा गुप्ता। आज हमारे साथ हैं मैम, आपका नाम? हेलो, मेरा नाम प्रेरणा यादव है। कहाँ से आए हैं आप? यहीं इंदौर से ही हूँ। क्या परेशानी थी आपको? मेरे को ना हिप पेन और बैक पेन हो रहा। अच्छा, कब से थी? हिप वाला तो काफ़ी टाइम से था, मगर वो अब बढ़ गया था तो बैक तक आ गया था, उससे ज़्यादा प्रॉब्लम थी। क्या करने से परेशानी आती थी ज़्यादातर? अब तो मुझसे यहाँ पे उठा भी नहीं जा रहा था, ना बैठा जा रहा था, झुकना, मतलब हर काम में प्रॉब्लम आई थी, लेट के भी नहीं बन रहा था। ओके। यहाँ आने से पहले आपने क्या क्या ट्रीटमेंट अपनाया? क्या क्या यहाँ ट्रीटमेंट आने लिया? से पहले बस मैं घर पे एक्सरसाइज करती थी, उससे मुझे थोड़ा रिलीफ मिलता था। उसके बाद दर्द वैसे ही आना चालू फिर से आ जाता था। ठीक है, अभी परेशानी कैसी है आपकी? अभी काफ़ी बेटर है। 1 से लेकर 10 तक में रेटिंग करेंगे तो? 70 to 80% तक ठीक। अच्छा, नाइस। यहाँ पे आने का आपको किसने बताया? यहाँ पे कहाँ से यहाँ पे आए? मैंने यूट्यूब से सर्च किया था, मतलब यूट्यूब देखते देखते मैंने सर्च किया था। ओके, यहाँ का ट्रीटमेंट आपको कैसा लगा? ट्रीटमेंट बहुत अच्छा था। बहुत अच्छा। ओके, थैंक यू। सब अच्छे थे। ओके। अब 10 दिन बाद आप आइए तो ओके। आपको और फ़र्क दिखेगा। ओके।